लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन एम वी, याद आ गया आपको? लैम्डा इज इक्वल एच अपॉन एम वी. तो क्लास व्हाट इज लैम्डा? लैम्डा इज अ वेवलेंथ ऑफ अ मूविंग पार्टिकल ऑफ मास एम एंड वेलोसिटी वी. प्लस मास इनटू वेलोसिटी कैन बी रिटन एज मोमेंटम पी, राइट? वेयर पी इज मास इनटू लीनियर वेलोसिटी, एम इनटू वी इज मोमेंटम. तो यू कैन आल्सो राइट एच अपॉन पी. Okay, plus we can also write this formula by rearranging lambda equal h upon root of 2 into mass into kinetic energy. I hope ये मैं आपको बता दूँ कैसे आया था. Same formula दोनों भी. Yes sir. Kinetic energy. Good. Okay, if you are charged particle of charge q and it placed in the potential difference of v. So you can write lambda is equal to h upon root of 2m into qv. Class, यहाँ पे v velocity नहीं, यहाँ पे v क्या है? Potential difference, right? So you need to remember for class, this principle is called as the de Broglie hypothesis, right? De Broglie hypothesis of matter wave. So we have solved numerical based on this. Okay. Plus next thing we learn, that is Heisenberg's uncertainty principle. So in Heisenberg's uncertainty principle, we learn. We can never find accurate position and accurate momentum of microscopic particle like electron simultaneously. एक ही साथ इलेक्ट्रॉन का पोजिशन एंड मोमेंटम हम एक्यूरेटली फाइंड नहीं कर सकते. Everyone? Yes, sir. So, class, there is always some error. Class, that error is called as the uncertainty in finding position of position. So, uncertainty in finding position of electron and delta p is uncertainty in finding momentum of electron, right? Mm-hmm. There's always some uncertainty or some error in finding position and finding momentum. So delta x stand for uncertainty in finding position, delta p stand for uncertainty in finding momentum. And Heisenberg proved that the product of uncertainty in position and uncertainty in momentum is always greater than or equal to h upon 4 pi. Plus, don't have to go in the proof of this derivation. Iska derivation ka hum proof bilkul dhyan nahi dena hai. We have to just remember the equation. H upon 4 pi. Plus, where H stand for Planck's constant, right? Planck constant. H, yes. Planck constant. Hmm. But class, when I say error in momentum, so class, momentum is mass into velocity. But yes. Error yes. is momentum. So mass cannot have any error because mass is not create, cannot be created, cannot be destroyed. So if there is error in momentum, it means there is error in velocity. When I say uncertainty in momentum, but actually uncertainty किसमें आता है? Momentum के किसमें? Velocity. अब अपन क्या खा के आएं सबसे? अरे तू चिल्ला दिन लेक्चर चलो. Position two, uncertainty. Velocity is always greater or equal to plus यहाँ पे एक छोटा difference क्या है? H upon 4 pi m. 4 pi m. Plus just remember these two equations more than sufficient. Apply sufficient Heisenberg's uncertainty principle. And I showed you how numericals are asked. हमने numericals solve किए थे इसके ऊपर last lecture में किए थे. Yes. बता रहा है? Okay. तो लास्ट अभी next topic हमारे syllabus में यह है. That is Einstein's फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. क्लास फॉर दिस इफेक्ट आइंस्टाइन वॉज अवॉर्डेड नोबेल प्राइज. आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज दिया गया था फॉर दिस फिनोमिना बिकॉज ही एक्सप्लेन द फिनोमिना ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. क्लास इस साल नीट में इसके ऊपर क्वेश्चन भी था.
आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के ऊपर नील एग्जाम में. हाँ तो क्लास लेट अस सी व्हाट इज फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट. क्लास व्हाट आर मेटल्स, आपको मेटल्स मालूम है क्या होता है? टेल मी मेटल्स आर इलेक्ट्रो पॉजिटिव इलेक्ट्रो नेगेटिव. इलेक्ट्रो पॉजिटिव मतलब क्या, दे हैव टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन. तो समझो मेरे पास ये मेटल है, उसके फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, सेकेंड शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स है, एंड थर्ड शेल में एक इलेक्ट्रॉन है. क्लास एनीबडी नो नेम ऑफ दिस मेटल? सोडियम. सोडियम बराबर ना, एटॉमिक नंबर 11, 2.8.1 सोडियम है, राइट एवरीवन? तो क्लास सोडियम क्या कर सकता है? दिस इलेक्ट्रॉन इज अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस. मेटल का जो इलेक्ट्रॉन है it is away from the nucleus and is loosely bounded. Nucleus is electron ko jo electron yahan pe valence last shell mein, last shell ko hum kya bolte hain? Valence shell. Valence so electron most loosely bounded electron. Kaisa hai? Most loosely bounded electron. To electron can be removed, right? To electron nikal sakta hai. To glass, that's why we call metals as what? Electro positive. Positive. To metal kya kar sakta hai? Apne valence shell ke electron kya kar sakta hai? Lose kar sakta hai, right? क्लास वो इजी होगा डिफिकल्ट होगा कौन डिसाइड करता है? तो क्लास आपका एक चैप्टर है पीरियड टेबल, आपका हो गया पीरियड टेबल चैप्टर स्टार्ट हुआ है? नो ओके नो प्रॉब्लम. पीरियड टेबल चैप्टर में बहुत डिटेल में सीखोगे व्हाट आर फैक्टर्स व्हिच अफेक्ट द हाउ इजीली मेटल कैन लूज द इलेक्ट्रॉन, देखेंगे हम लोग उस चैप्टर में, अभी फिलहाल नहीं. तो क्लास समझो हमारे पास मेटल सर्फेस है, राइट? ये मेटल है. ओके क्लास लेट अस टेक एग्जांपल ऑफ मेटल सीसीएम. क्लास सीसीएम में कितने शेल्स होते हैं? 6 शेल्स है, न्यूक्लियस है 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 6 शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, राइट? तो क्या ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बहुत पास है, बहुत दूर है? दूर है. 6 शेल्स है ना, देयर आर 6 शेल्स. तो इलेक्ट्रॉन फार अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस, बहुत दूर है. तो क्लास इलेक्ट्रॉन को निकालना इजी है डिफिकल्ट है? इजी है. क्लास इस इलेक्ट्रॉन को कौन अट्रैक्ट कर रहा है? न्यूक्लियस, राइट? पर क्या आपको एनर्जी चाहिए इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए फ्रॉम न्यूक्लियर अट्रैक्शन? रिक्वायर सम एनर्जी? इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कौन कर रहा है? न्यूक्लियस. उसको खींच के निकालना है. तो क्लास खींच के निकालने के लिए क्या चाहिए आपके पास? एनर्जी, राइट? एनर्जी, यस सर. क्लास दिस इज लाइक अ टग ऑफ वॉर. क्लास ये न्यूक्लियस है या आप हो, राइट? और इलेक्ट्रॉन को दोनों भी खींच रहे हैं, न्यूक्लियस भी खींच रहा है और आप भी निकालना चाहते हो. तो क्लास अगर न्यूक्लियस खींच रहा है तो उसको निकालने के लिए आपको एनर्जी यूज करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा? करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, राइट एवरीवन? तो क्लास हम एनर्जी सप्लाई करेंगे कौन से फॉर्म में? फोटोन के फॉर्म में. कौन से फॉर्म में सप्लाई करेंगे? फोटोन. आपको ना फोटोन इज व्हाट? एनर्जी पैकेट, राइट? तो क्लास लेट मी एक्सप्लेन यू. सपोज इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए आपको एनर्जी चाहिए कितना? से फॉर एग्जांपल 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. कितना एनर्जी चाहिए? 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. से कम अगर एनर्जी आपको सप्लाई करोगे तो उतने कम एनर्जी में इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेगा न्यूक्लियस के अट्रैक्शन से. तो आपको मिनिमम कितनी एनर्जी चाहिए? 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. ओके तो क्लास हाउ ओके तो क्लास 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का आपको एनर्जी का रिक्वायरमेंट है. जितना चाहिए उससे ज्यादा है कम है? ज्यादा. तो क्लास जो फोटोन इलेक्ट्रॉन के ऊपर, देखो ये इलेक्ट्रॉन है समझो, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दिखाता हूँ मैं, मेटल का इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल का. तो जो फोटोन इलेक्ट्रॉन के ऊपर गिर रहा है उस फोटोन का एनर्जी कितना है? 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. क्लास तो जो फोटोन स्ट्राइक हो रहा है किसके? इलेक्ट्रॉन के ऊपर. क्लास उसके एनर्जी को बोलता हूं मैं एच न्यू. क्या बोलता हूं मैं? एच. क्लास एच कभी चेंज होता है? नहीं, एच इज कांस्टेंट. प्लैंक कांस्टेंट. तो क्लास आपको ऐसा फोटोन सेलेक्ट करना है जिसको मैं, जिसके फ्रीक्वेंसी को अगर मैं एच को मल्टीप्लाई करता हूं, आपका आंसर कितना आना चाहिए बोलो? 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. Are you clear? हाँ या ना? Yes. Okay. तो क्लास जब ये फोटोन इलेक्ट्रॉन के ऊपर गिरेगा, क्लास इलेक्ट्रॉन को कितना एनर्जी चाहिए इजेक्ट होने के लिए? 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. क्लास मैं इसको लिखता हूँ एच न्यू जीरो. क्लास ये कितना था? 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, राइट?
50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। हाँ तो प्लस अभी एच न्यूज आपको मिनिमम कितना चाहिए 20 बराबर ना। यस सर। इस फोटोन में से 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट उसका एनर्जी है तो प्लस न्यू जीरो से मैं मल्टीप्लाई करूंगा इसको एच को तो आपको आंसर कितना आना चाहिए 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। चलो 20 आना चाहिए आपको कितना एनर्जी चाहिए इलेक्ट्रॉन को निकलने के लिए 20 फोटोन में से इस फोटो 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में से इलेक्ट्रॉन कितना एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा इजेक्ट होने के लिए 20 प्लस 20 इलेक्ट्रॉन इतना एनर्जी आपको रिक्वायर्ड है किसके लिए इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए निकालने के लिए तो प्लस इस एनर्जी को बोलते हम लोग याद रखो वर्क फंक्शन क्या बोलते बोलो वर्क फंक्शन हम लोग थ्रेशोल्ड मैं एक्सप्लेन करूंगा डोंट वरी थोड़ा टाइम लगेगा थ्रेशोल्ड एनर्जी प्लस थ्रेशोल्ड मतलब होता है इंग्लिश में क्या बाउंड्री मिनिमम उतना तो चाहिए चाहिए राइट नेक्स्ट क्वेश्चन प्लस तो इलेक्ट्रॉन को जितना एनर्जी चाहिए क्या उसको उतना एनर्जी मिल रहा है निकलने के लिए ज्यादा मिल रहा है आप 20 चाहिए आप 50 सप्लाई कर रहे हो राइट तो 20 मिल रहा है 50 मिल रहा है प्लस इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने के लिए कितना यूज करेगा इसमें से 20 हां देखो प्लस व्हाट इज रूल ऑफ एनर्जी एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड तो आपने फोटोन स्ट्राइक किया उसका एनर्जी कितना था 50 उसका एच इनटू यू मतलब लगा कितना 50 था उसमें से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए कितना एनर्जी लगा 20 राइट हाँ अभी भी कितना एनर्जी बाकी है 30 तो जो 30 एनर्जी होगा जब इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो उसका उस किसमें करना होगा उसके काइनेटिक एनर्जी में तो प्लस हाफ आई होप सबको फॉर्मूला मिला काइनेटिक एनर्जी का हाफ एम वी स्क्वायर प्लस यहाँ पे ये न्यू है ये फ्रीक्वेंसी और ये क्या है वेलोसिटी दोनों अलग अलग चीज है तो प्लस दिस इक्वेशन कॉल्ड एज आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन को फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन सिंपल है आपने कितने एनर्जी का फोटोन सप्लाई किया 50 का एनर्जी क्या लिखेंगे हम लोग बच्चे लोग एच न्यू हाँ उसमें से कितने का रिक्वायरमेंट था बोलो 20 का तो जो एनर्जी लगा उसको क्या लिखेंगे लो एच न्यू जीरो राइट हाँ प्लस एच कभी चेंज हो सकता है नहीं ना कभी भी नहीं आपको तो जो फोटोन जो इलेक्ट्रॉन फोटोन एब्जॉर्ब करेगा उसका एनर्जी कितना होना चाहिए न्यू जीरो मतलब उतना फ्रीक्वेंसी होना चाहिए कि उसको एच से मल्टीप्लाई करने आंसर कितना आना चाहिए आंसर कितना आना चाहिए 20 आना चाहिए तो ये आपको रिक्वायर्ड एनर्जी है बराबर है क्लास में आपको बोलता हूँ एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी आप फ्रीक्वेंसी चेंज करके एनर्जी चेंज कर सकते हो बराबर है एच को चेंज नहीं कर सकते एच इज कॉन्स्टेंट राइट यस और नो यस सर और क्लास बचाओ एनर्जी दैट कन्वर्ट्स इनटू काइनेटिक एनर्जी तो क्लास एक क्वेश्चन है आपके लिए समझो मैं 50 के जगह पे यहाँ पे 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटोन सप्लाई करता मेटल को तो क्लास क्वेश्चन इज क्या इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है नहीं होता इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता उसका काइनेटिक एनर्जी कितना होता उसका काइनेटिक एनर्जी कितना होता जीरो जितना नहीं सप्लाई किया पूरा का पूरा किसके लिए यूज हुआ इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए उसको निकालने के लिए तो फिर वापस बाद में एनर्जी बचा नहीं इलेक्ट्रॉन को काइनेटिक एनर्जी बढ़ाने के लिए आर यू क्लियर यस जैसा सेकंड बच लो एक जस्ट सेकंड सॉरी स्टूडेंट्स हाँ तो बच्चे लोग बोलो तो क्या बोला था मैंने सॉरी आई एम रियली सॉरी मैं अभी थोड़ा भूल गया क्या बात कर रहे थे हम लोग कहाँ तक थे हम लोग एनीवन सर वो काइनेटिक एनर्जी रिजेक्ट हो जाता है उसके बाद काइनेटिक एनर्जी ठीक है चलो वापस बता दो तो हाँ तो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी अगर सोचो जो फोटो आप सप्लाई कर रहे हो उसका एनर्जी कितना है
20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, राइट? तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा नहीं होगा? आपका आंसर है होगा, बराबर है? होगा। काइनेटिक एनर्जी कितना होगा? जीरो। प्लस अगर आप 20 के जगह पे 19 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटॉन सप्लाई करोगे तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। सो 19 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आप दो फोटॉन सप्लाई करते हो तो होगा? नहीं होगा। प्लस नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। याद रखो, एक इलेक्ट एक फोटो एक फोटोन से एक इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है, एक फोटोन से एक इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है। तो प्लस जब फोटोन गिरेगा तो इसके ऊपर कितना, एक ही फोटोन गिरेगा ना इलेक्ट्रॉन के ऊपर? राइट। हां, यस सर। प्लस वो फोटोन क्या इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करने के लिए सफिशिएंट है? नहीं है, नहीं है, क्योंकि उसका एनर्जी जितना चाहिए उससे क्या ज्यादा है, कम है, कम है। तो प्लस आपको मिनिमम कितने एनर्जी का फोटोन चाहिए? मिनिमम कितने का फोटोन चाहिए? 20। तो मिनिमम एनर्जी का फोटोन आपको रिक्वायर्ड है, उस फोटोन के एनर्जी को क्या बोलते हैं हम लोग? थ्रेशोल्ड एनर्जी। क्या बोलते हैं इसको? थ्रेशोल्ड एनर्जी। या फिर उस एनर्जी के फोटोन को क्या बोलते हैं हम लोग? वर्क फंक्शन। क्या बोलते हैं इसको? वर्क फंक्शन। जो फोटो आप डाल रहे हो, प्लस आपकी मर्जी, प्लस आपने 19 का सप्लाई किया तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं होगा, राइट? 20 का किया तो होगा। जो फोटो आप मेटल के सरफेस के ऊपर स्ट्राइक कर रहे हो उसको बोलते हैं हम लोग इंसिडेंट फोटोन। क्या बोलते हैं इसको? इंसिडेंट फोटॉन। और उसका जो एनर्जी होता है उसको क्या बोलते हम लोग? एनर्जी ऑफ, बराबर ना? इंसिडेंट फोटॉन। ये समझा आपको? यस। प्लस मैं आपको जो सिखा रहा हूँ ना आपको एज इट इज, ये नेक्स्ट ईयर फिजिक्स में, थोड़ा शायद डिटेल में ही है इससे भी ज्यादा, पर ये आपको वापस सीखना है फिजिक्स में एज इट इज, ओके? 12th स्टैंडर्ड में। तो HNU स्टैंड फॉर एनर्जी ऑफ इंसिडेंट फोटॉन। तो लास्ट कुछ चीजें इंटरेस्टिंग चीज देखते हैं। क्लास ट्राई टू अंडरस्टैंड। क्लास ये फोटॉन का एनर्जी हम जो कितना मैंने बोला था 50, बराबर कितना इलेक्ट्रॉन वोल्ट है? 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। प्लस अगर मैं 100 फोटॉन सप्लाई करता हूं, 100, तो क्लास कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे? 100 फोटॉन सप्लाई किया तो कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे? ऐसे हम लोग कितने फोटॉन सप्लाई कर रहे हैं? 100। तो प्लस कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे? ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्लास दिमाग में रखो, एक फोटॉन से कितना इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होता है? 500। एक ही होता है, उसका एनर्जी कुछ भी हो, एक फोटॉन कितना इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करता है? एक। तो 100 फोटॉन कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करेंगे? 100, राइट? तो 100 फोटॉन्स विल इजेक्ट, बोलो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स? 100 इलेक्ट्रॉन। बस हर एक इलेक्ट्रॉन का एनर्जी कितना होगा? 50 में से 20 यूज हुआ इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने के लिए, बचा कितना? 30 एनर्जी, 30 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, काइनेटिक एनर्जी ऑफ ईच इलेक्ट्रॉन, बराबर है? यस। तो क्लास ज्यादा फोटॉन सप्लाई करो, ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होगा नहीं होगा? होगा सर। नहीं बच्चे लोग सोच के देखो, मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको, रुको, थोड़ा धीरे जाता हूं। प्लस इलेक्ट्रॉन कितना, ए फोटोन कितना एनर्जी का था? 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। 50। आपने कितने फोटोन सप्लाई किए? 100। तो कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुआ? 100। हर एक इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी 30। तो क्लास काइनेटिक एनर्जी का कुछ फर्क पड़ रहा है, हर एक का 30। क्लास अगर मैं ऐसे करता, इंस्टेड ऑफ 50 इफ आई यूज फोटोन ऑफ एनर्जी कितना? 60, से फॉर एग्जांपल। क्लास मैं 60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के 100 फोटोन सप्लाई करता तो क्लास मुझे बताओ कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते? आप फोटोन कितने सप्लाई कर रहे हो? 100 ना, तो इलेक्ट्रॉन कितने इजेक्ट होते हैं? 100 ही होते हैं। प्लस हर एक इलेक्ट्रॉन को कितना इजेक्ट होने के लिए? 20। और क्लास आपके लिए हर एक फोटोन का एनर्जी कितना है? 60। तो क्लास कितना एनर्जी होता है हर एक इलेक्ट्रॉन का? 40। तो हर एक इलेक्ट्रॉन का एनर्जी क्या होता है? 40 रहता है। आर यू क्लियर? हाँ या ना? हाँ सर। तो नंबर ऑफ फोटोन बढ़ाने से क्या बढ़ता है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन बढ़ता है, राइट? क्लास में 100 के जगह पे अगर यहाँ पे 400 सप्लाई करता फोटोन तो क्लास कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते? 400। हमारे का काइनेटिक एनर्जी कितना होता? 40 ही होता। आर यू क्लियर? यस। यस और नो? यस सर। क्लास ये डिटेलिंग सिर्फ किसके लिए रिक्वायर्ड है? JEE नीट के लिए। थ्योरी एग्जाम के लिए बिल्कुल रिक्वायर्ड नहीं है। ट्राई टू अंडरस्टैंड। ओके क्लास, अगर मैं 1400 फोटोन सप्लाई करता, 1400, क्लास कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते? 1400 सर। 1400। क्लास
हर एक इलेक्ट्रॉन का एनर्जी कितना होता है? अगर हर एक फोटोन 60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है, 40 प्लस अगर यही फोटोन 30 का होता तो, हर एक फोटोन 30 का होता तो कितने इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते हैं? 1400 फोटोन इजेक्ट, 1400 इलेक्ट्रॉन इजेक्ट, प्लस 20 तो रिक्वायर्ड है, 30 आपने सप्लाई किया, कितना एक्स्ट्रा बचा? 10, राइट? 10 सर। तो हर एक इलेक्ट्रॉन इजेक्टेड विल हैव 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एज इट्स काइनेटिक एनर्जी, राइट? यस दिस इज कॉल्ड एज व्हाट? आइंस्टाइनस फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्लास टेल मी व्हाट एच न्यू स्टैंड फॉर? हम जो फोटोन मेटल के ऊपर गिरा रहे हैं उसका एनर्जी, राइट? तो इसको बोलते हैं हम लोग एनर्जी ऑफ व्हाट? इंसिडेंट फोटोन। वेरी गुड, एनर्जी ऑफ इंसिडेंट फोटोन। प्लस यहाँ से एनर्जी से एच निकाल दोगे तो न्यू क्या होता है बोलो? फ्रीक्वेंसी। तो क्या बोला होगा ये? फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट फोटॉन। एच न्यू उसका एनर्जी और न्यू उसका फ्रीक्वेंसी, जो फोटॉन क्या मेटल के सरफेस के ऊपर गिर रहा है। हाँ, प्लस नेक्स्ट इज एच न्यू जीरो। प्लस ये प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं हम लोग? थ्रेशोल्ड थ्रेशोल्ड एनर्जी। क्लास मतलब उतना एनर्जी तो चाहिए चाहिए, उससे कम होगा तो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा नहीं होगा? नहीं होगा। एग्जांपल देता हूं, प्लस यहां से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होने कितना एनर्जी चाहिए? 20 इलेक्ट्रॉन। 20 कितने? 50,000 फोटॉन सप्लाई किए, कितने फोटॉन सप्लाई किए? 50,000। पर हर एक का एनर्जी कितना है? 19 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो क्लास इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा या नहीं होगा? नहीं होगा सर। नहीं होगा। फोटॉन सप्लाई करने के बाद भी नहीं होगा क्योंकि जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। 20 तो चाहिए चाहिए। yes. फोटॉन यहाँ पे गिरेंगे, वापस निकल जाएंगे, कुछ भी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि किसी भी फोटॉन का इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए एनर्जी सफिशिएंट नहीं है। नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ाने से फायदा नहीं है अगर आपके पास वो मिनिमम एनर्जी नहीं है तो, राइट? तो दैट्स व्हाट इज कॉल्ड अ थ्रेशोल्ड एनर्जी, राइट? क्या बोलते हैं एनर्जी को? थ्रेशोल्ड एनर्जी। थ्रेशोल्ड एनर्जी। प्लस ज्यादा फास्ट हो रहा है? नो सर। नो सर। थ्रेशोल्ड एनर्जी, या फिर इसको और एक नाम क्या नाम होता है फिजिक्स में? वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन। क्लास अगर ये एच न्यू जीरो थ्रेशोल्ड एनर्जी, क्लास एनीबडी गेसेस? न्यू जीरो एच न्यू जीरो थ्रेशोल्ड एनर्जी है तो क्लास निकाल देगा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, राइट? प्लस इसका बहुत डिफिकल्ट और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जेडबल में पूछे गए, जब मैं आपको करवाऊंगा तो बताऊंगा कैसे क्वेश्चन आते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। प्लस अगर आप आपके कॉलेज के एग्जाम की बात कर रहे हो तो ये चीजें बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, चीजें बहुत हाई लेवल पे आपके कॉलेज एग्जाम के लिए। सीईटी में भी है पर ज्यादा नहीं, मतलब सीईटी में भी इतने ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेंगे क्योंकि सीईटी में क्या सिलेबस रिड्यूस है ना, तो रिड्यूस सिलेबस में से ये पार्ट नहीं है, तो सीईटी में भी क्वेश्चन इस साल आने के लिए चांसेस नहीं है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। ठीक है, क्लास हाफ एमवी स्क्वायर क्या होता है बोलो? काइनेटिक एनर्जी। इसका जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, राइट? इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन। ओके, तो क्लास कैन यू टेल मी अ डे टू डे लाइफ एग्जांपल ऑफ फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट? आपको क्या लगता है कहां पे आपने फोटोइलेक्ट्रिक देखा रहेगा? आपको लगता है डे टू डे लाइफ एग्जांपल ऑफ फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट? Yes. तो आपको मालूम है सोलर पैनल काम कैसे करता है? सोलर पैनल। Yes. तो क्लास क्या होता है सोलर पैनल में? When electron electron fall, sorry, when photon fall, photon कहाँ से आते हैं बच्चों बताओ? Sunlight. Sunlight से. When photon falls on the solar panel, what happens? Electrons are ejected, right? हाँ. और क्लास व्हाट इज रिक्वायर्ड फॉर इलेक्ट्रिसिटी? फ्री इलेक्ट्रॉन्स, राइट? यस। जो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते हैं दे कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। तो क्लास सोलर सेल्स या फिर फोटो वोल्टाइक सेल्स और यू कैन से सोलर पैनल्स आर एग्जांपल प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस ऑफ व्हिच इफेक्ट? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो ऑल सोलर पैनल्स वर्क ऑन द प्रिंसिपल ऑफ व्हाट? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। याद रखो ये क्वेश्चन आ सकता है एमसीक्यूज में। एनी क्वेश्चन हियर? यहां पे आपको डाउट है कुछ? आपको कुछ पूछना है? नो सर। इक्वेशन बाहर हो गया सब लोग का? दिस इक्वेशन नीड टू बाहर। एच न्यू इज इक्वल टू
h nu 0 plus half mv square. And the terms are given below. हर एक को किसी को क्या बोलते हो? Okay? तुला आगे बढ़े? Yes. Plus next part is हमें जो देखना है, okay, जानबूझ के मैं इसको background change किया. Plus that part we have to discuss is concept of plus this is one of the most important part. Plus अगर ये part आपको नहीं जमा तो आपको बहुत सारे चैप्टर नहीं आएंगे केमिस्ट्री के कंसेप्ट ऑफ शेल्स. शायद आपको किसी टीचर ने पहले बताया भी रहेगा सब शेल्स एंड ऑर्बिटल्स, बट हम लोग इसको बहुत डिटेल में देखेंगे कंसेप्ट ऑफ शेल्स सब शेल्स एंड ऑर्बिटल्स. तो लेट अस स्टार्ट कंसेप्ट ऑफ शेल्स सब शेल एंड ऑर्बिटल्स. The last concept of shell was given by scientist Bohr. आपको याद है Bohr's atomic theory? Yes. Every atom consists of central nucleus and electrons are revolving around nucleus in circular path, right? Path. So that each circular path where electrons revolving without losing or gaining energy is called as what? It's called as the क्या बोलते हैं हम लोग? Each circular path where electrons revolving without losing or gaining energy is called as yes, stationary orbit. उसको बोलते हैं तो orbit या तो उसको बोलते हैं हम लोग shell. क्या बोलते हैं इसको? Orbit बोलते हैं या फिर shell बोलते हैं. क्लास का तीसरा भी नाम है. तीसरा नाम है इसका principal quantum number. क्लास बोलो एक बार मेरे साथ. Principal quantum number. तो क्लास एक ही चीज के बहुत सारे नाम है. पहला नाम कौन सा बोला मैंने? Shell. Shell. Shell is also called as orbit. क्लास ये स्पेलिंग डिफरेंट है या नहीं है? डिफरेंट है थोड़ा. क्लास वो ऑर्बिटल अलग होता है, ऑर्बिट अलग होता है. शेल इज आल्सो कॉल्ड एज द ऑर्बिट एंड शेल इज आल्सो कॉल्ड एज द प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. का प्रिंसिपल का स्पेलिंग पी आर एन सी आई पी एल. क्लास पी एल ही क्या होता है? प्रिंसिपल या पी एल. प्रिंसिपल मतलब मेन. स्कूल का प्रिंसिपल होता है ना मेन पर्सन. तो प्रिंसिपल प्रिंसिपल क्वांटम क्वांटम नंबर नंबर. तो दिस कांसेप्ट वाज गिवन बाय साइंटिस्ट बोर. बोर शेल होता है. तो क्लास क्या शेल होता है? एवरी एटम कंसिस्ट्स ऑफ सेंट्रल न्यूक्लियस राइट एंड इलेक्ट्रॉन्स आर रिवॉल्विंग अराउंड न्यूक्लियस इन सर्कुलर पाथ नॉट लूजिंग और गेनिंग स्टार्टिंग फ्रॉम न्यूक्लियस वी गिव नंबर नेम टू द ऑर्बिट एज एन. क्या नाम देते हैं? एन. एन इज द एन स्टैंड फॉर नंबर ऑफ शेल. स्टार्टिंग फ्रॉम न्यूक्लियस मुझे बताओ ये कौन सा शेल है आपका? फर्स्ट शेल है राइट. ये कौन सा शेल है? सेकंड शेल. ये कौन सा शेल है? थर्ड शेल एंड सो ऑन. प्लस इन ओल्डन डेज उसको बोर ने क्या नाम दिया था? एनीबडी मालूम है? एनीबडी नोस व्हाट नेम वाज गिवन बाय बोर? पहले के उसने क्या नाम दिया था? के शेल एल एल एन एक्सेट्रा के एल एम एन एक्सेट्रा ऐसे नाम दिए थे. पर उसने बाद में इन नाम को क्या चेंज किया? 1 2 3 4 राइट. Given shell क्या होता है? 2n square right. तो if I say n equal 1 कौन सा शेल बच्चे लोग? First shell. The first shell can have maximum 2 into 1 square that is 2 electrons. Maximum 2 electrons can put in first shell. First shell में आप 2 से ज़्यादा electron नहीं रख सकते. Are you clear? Yes sir. If I say n equal 2 second shell. Second shell has maximum 2 into 2 square that is maximum 8 electrons can be present in second shell.
first shell can accommodate maximum 2 electron, second shell can accommodate maximum 8 electron, first anybody, third shell maximum 18. 3 square is 9 to the 18, third shell can have maximum 18 electrons, right? Plus similarly fourth shell 32. And fifth shell 100. Chalo, 5 square is 25. 25 to the 50. The maximum number of electrons in given shell can be given by formula 2n square. Yes, samjha aapko? So, yes. Agar main aapko ek question puchta hu, first shell mein agar electron hoga to uska energy kitna hoga? Anybody? Energy of electron in first shell, sabko malum hai. Rat ke ho chuka hai sabka. So, agar aapko malum hai electron first shell mein uska energy kitna hai? 13.2. So En is equal to minus 13.6 into Z square upon N square. Yaad hai na bachcho log sabko? Yes, sir. Plus ka unit kya hota hai? Electron volt. Electron volt. So plus main ek question puchta hu aapko. Agar aapko malum hai electron kaun se shell mein hai, kya aap uska energy bata sakte ho? Yes. Agar batao electron kaun se shell mein, kya aap uska energy bata sakte ho? Yes, class अगर बोलता है electron is present in 9 shell, क्या लिखूंगा यहाँ पे मैं E 9 minus 13.6 into atomic number डालूंगा और यहाँ पे N का जगह पे 9 डालूंगा. Class, can you tell me energy of 9 shell? Yes. So if you know electron is present in which shell, electron कौन से shell में present है, आपको उसका nth वाली मालूम है, you can tell the average energy of electron in that shell, right? Yes. Class, yes, अगर आपको वाला electron कौन से shell में, क्या can you tell the radius of orbit? अगर आपको वाला electron कौन से shell में, can you tell the radius of orbit? फॉर्मुला बाट है 0.529 into n square upon z angstrom बराबर है. तो इफ आई से इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन द थर्ड ऑर्बिट, तो व्हाट इज रेडियस ऑफ थर्ड ऑर्बिट? r3 बराबर है. यस सर. 0.529 into 3 square upon एटॉमिक नंबर, तो आप रेडियस बता सकते हो, बराबर है. तो बस मैं हाईलाइट कर रहा हूं, किसको बोलो? n को. तो आपको इलेक्ट्रॉन मालूम है कौन से शेल में, तो आप बता सकते हो उस शेल में उसका एनर्जी कितना है. यस, उस शेल का रेडियस कितना, राइट? Yeah. Can you tell velocity of electron in that shell? Velocity बता सकते हो? Anybody remember? 2.18 into 10 raised to 6 into head upon upon n. N meter per second, right? Yeah. So class, if I ask you question, electron present in the fifth shell of hydrogen, what is its velocity? Fifth shell of hydrogen, आप लिखोगे V5, बता रहे? Yes. V5. So V5 is equal to 2.18 into 10 to 6. Said atomic number hydrogen is 1 divided by 5 meter per second. So plus, अगर आपको पता है इलेक्ट्रॉन कौन से शेल में है, तो इलेक्ट्रॉन के बारे में चार इन्फॉर्मेशन फटाक से दे सकते हो. नंबर वन, उस शेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं बाय फॉर्मूला 2n स्क्वायर, बराबर है? Yes. बाद में इन्फॉर्मेशन दे सकते हो उस शेल में इलेक्ट्रॉन का एनर्जी कितना है. आई होप यू अंडरस्टैंड मैं क्या बोल रहा हूँ. Yes, sir. Okay. बाद में आप बता सकते हो उस शेल का रेडियस कितना है, मतलब रेडियस ऑफ ऑर्बिट कितना है, बराबर है? Yes. और तीसरा बता सकते हो उस शेल में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है उसका वेलोसिटी. वेलोसिटी प्लस इफ यू नो द शेल टू व्हिच इलेक्ट्रॉन बिलोंग, यू कैन गिव मेनी इंफॉर्मेशन अबाउट द इलेक्ट्रॉन. एग्री? यस सर. हाँ क्लास, मैं बोलता हूँ, चलो मैं अभी आपके यहाँ पे क्लास का नाम, एरिया का नाम क्या है अपना क्लास का एरिया का नाम? एनीबॉडी? अभी काटे मनवली. तो मैं आपको बोलता हूँ कि एक स्टूडेंट काटे मनवली में रहता है, करेक्ट? करेक्ट है, काटे मनवली रहता है. क्लास में इसको बोलता हूँ वो कल्याण में रहता है, राइट है? रॉन्ग है? राइट है. राइट है, कल्याण में. दोनों भी जगह पे ना, वो काटे मनवली में भी और कल्याण में भी. एग्री? यस सर. तो क्लास, तो हर एक शेल में क्या होता है? शेल में होता है, शेल्स कंसिस्ट ऑफ सब शेल्स. शेल्स में क्या था बच्चों? सब शेल. तो क्लास देखो, केयरफुली देखो क्लास, इफ आई हैड n इक्वल टू 1, क्लास मतलब कौन सा शेल? फर्स्ट शेल. फर्स्ट शेल. तो क्लास देखो, फर्स्ट शेल में एक ही सब शेल होता है, कितना सब शेल होता है? एक. वन. तो सब शेल बोलते हम लोग s सब शेल. क्या बोलते हम लोग? S subshell. S subshell. The first shell has only one subshell. Which subshell बोलो? S subshell. क्लास छोटा है. S subshell. The first
First cell has only one subcell. It's called S subcell. And class S subcell has maximum capacity of two electrons. First cell में एक ही subcell है. कौन सा S subcell? तो class first cell में total electron कितने होंगे बताओ मुझे? दो ही होंगे ना? क्या दो ही है बराबर है? Second class two subshell, right? Subshell and P P subshell. S शायद आपको इतना सिखा रहेगा मुझे लगता है. Sir P subshell आएगा ना? हाँ एक मैं लिख रहा हूँ S subshell. यहाँ पे ना कुछ problem हो रहा है. ना यहाँ पे ये काम नहीं कर रहा. S subshell. Maximum electron कितना था S subshell में चलो? Second. Two electron. And second shell में और एक subshell था. कौन सा होता है? P subshell. P subshell. Which has maximum electron? 6 electron. कितने हो सकते हैं maximum electron? 6. तो क्लास second shell में total electron कितने होते हैं बच्चे लोग बोलो? Maximum 8. तो 8 में से 2 कहाँ पे होंगे? S subshell में. और बचे हुए 6 कहाँ पे होंगे? P subshell में. I hope आपको समझा मैंने क्या बोला वो. Yes. Everyone. Yes sir. आपको शायद ना सर ने किसी सर ने सिखाया कि ये बहुत रिक्वायर्ड है. Yes, sir, बताया था. Yes, sir. पर हम बहुत डिटेल में देखेंगे इस चैप्टर में. डी सबशेल प्लस एस सबशेल का कैपेसिटी ऑफ कितना इलेक्ट्रॉन? 2 इलेक्ट्रॉन. 2 इलेक्ट्रॉन. डी सबशेल का कैपेसिटी मैक्सिमम 6 इलेक्ट्रॉन. डी सबशेल का कैपेसिटी मैक्सिमम 10 इलेक्ट्रॉन. 10. तो प्लस थर्ड शेल में कितने इलेक्ट्रॉन थे मैक्सिमम थर्ड शेल में? 18. 18. मैच हो रहा है 18 के साथ? यस सर. यस सर. ओके ग्रेट. क्लास इफ यू गो इन द फोर्थ शेल बोलो एसपीडीएफ. एक मिनट इसको क्या हुआ है मालूम. हां इफ यू गो इन द फोर्थ शेल n इक्वल टू 4. So four shell has how many subshells? Four subshell. S subshell. Four. B subshell. B subshell and F subshell. SPDF नाम लिखता है. SPDF plus S subshell के बाद maximum two electron. Maximum six electron. B subshell maximum capacity of ten electron. Plus कम हो सकते हैं बस ज़्यादा नहीं हो सकते याद रखो. F में 14. 18. Plus total कितने होंगे आपके? 32. 32. तो फोर शेल हैज 32 इलेक्ट्रॉन राइट. तो आगे बढ़ते हैं फिफ्थ शेल. एस सबशेल पी सबशेल डी सबशेल एफ सबशेल और क्लास कुछ होता है और ना सर? ठीक है तो सुनो जी सबशेल भी होता है कहाँ पे? फिफ्थ शेल में. हम लोग जी को यूज नहीं करते क्योंकि पीरियडिकल में जितने एलिमेंट है वो एफ तक खत्म हो जाता है. ठीक है पर ये मालूम होना चाहिए आपको जी सबशेल भी होता है. अगर आप जितना आगे बढ़ोगे एक एक सबशेल बढ़ता जाता है राइट. फर्स्ट शेल में कितने सबशेल थे? 1. तो सेकंड में कितने? 2. थर्ड में 3. फोर्थ में 4. फिफ्थ में 5. सिक्स में कितने होंगे बच्चे लोग? 6 होंगे. 7 सबशेल में 7 सबशेल होंगे. पर आगे हमें उनका जरूरत नहीं पड़ता तो ये जी पीरियडिकल है प्रैक्टिकल इसका कुछ काम नहीं हम लोग को. ठीक है फोर्थ शेल में एस सबशेल पी सबशेल डी सबशेल एंड एफ सबशेल.
फिफ्थ शेल में एस सब शेल, पी सब शेल, डी सब शेल, एफ सब शेल एंड जी सब शेल। और जी याद रखो जे डबल ई और नीट के लिए, ठीक है। एस पी डी एफ जी, जी को हम लोग यूज नहीं करेंगे कभी, पर आपको मालूम चाहिए फिफ्थ शेल में जी तक, आपको जी तक आईटी सालू आना चाहिए। एनी क्वेश्चन अप टू दिस? यहां तक कोई क्वेश्चन है किसी को? नो सर। अगला शेल में क्या होता है? सब शेल। अगला सब शेल में क्या होता है? ऑर्बिटल। तो क्लास मैं बोलता हूँ अपना स्टूडेंट एक्स एक्स वाई जेड, ओके, मंगल मूर्ति अपार्टमेंट में रहता है, राइट। क्लास ये मंगल मूर्ति अपार्टमेंट कहाँ पे? कल्याण ईस्ट में है। तो क्लास क्या वो कल्याण में रहता है? हाँ। वो कल्याण ईस्ट में रहता है? हाँ। मंगल मूर्ति अपार्टमेंट में रहता है? तो क्लास शेल के अंदर क्या है? सबशेल। और सबशेल के अंदर क्या है? ऑर्बिटल है। तो इलेक्ट्रॉन, तो क्लास एग्जैक्टली इलेक्ट्रॉन कहाँ पे रहता है? ऑर्बिटल में, बराबर ना? ऑर्बिटल। क्लास कल्याण क्या हो गया इलेक्ट्रॉन के लिए? शेल हो गया, राइट। कल्याण ईस्ट उसके लिए क्या हो गया? काटे मने वाली सबशेल हो गया। और उसका बिल्डिंग रीडिंग उसका उसके लिए क्या होगा? आई होप यू अंडरस्टैंड। सबशेल में क्या होता है? ऑर्बिटल होता है, ठीक है। सबसे में क्या होता है? ऑर्बिटल। तो क्लास ये बहुत बड़ा टॉपिक है, तो मैं अब जस्ट स्टार्ट करूंगा, नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगा। तो मैं तो क्लास n इक्वल टू 1 मतलब कौन सा शेल? फर्स्ट शेल। क्लास उसमें कितने सबशेल होते हैं? 2। क्लास एक ही होता है, एक ही होता है वो, एक ही होता है, नाम बोलो उसका। क्लास में उसमें इलेक्ट्रॉन दो होते हैं, मैं इलेक्ट्रॉन नहीं पूछा। सबशेल कितने होते? एक ही होता है, कौन सा? सबशेल। क्लास याद है, ठीक है? यस। फर्स्ट शेल में एक ही सबशेल है, कौन सा? एस। क्लास में सबशेल में एक ही ऑर्बिटल होता है। एस सबशेल में कितना ऑर्बिटल होता है? ओनली वन ऑर्बिटल। क्लास दैट ऑर्बिटल इज कॉल्ड एज द एस ऑर्बिटल। कल से ऑर्बिटल को एस ऑर्बिटल, दैट ओनली वन ऑर्बिटल। आर वी कॉल्ड ऑर्बिटल एज व्हाट? एस ऑर्बिटल, s orbital. We call the orbital as the s orbital. Okay, ठीक है बच्चे लोग? Yes. Yes sir. So let us understand orbital का shape कैसा होता है. So guys, ये nucleus देख रहा है आपको nucleus? तो हम लोग first की बात कर रहे हैं class. I'm just introducing you. Next lecture में discuss करेंगे बहुत detail में. ये nucleus है आपके पास, everyone. Yes. Yes, मैं ड्रॉ कर रहा हूं यहाँ पे स्पीयर। क्लास स्पीयर और सर्कल में डिफरेंस समझता है आपको? स्पीयर और सर्कल में डिफरेंस समझता है? हाँ सर। Yes, sir. ये सर्कल नहीं है, क्या है? स्पीयर है। मैं पेपर के ऊपर सबको सर्कल स्पीयर ड्रॉ नहीं कर पाऊंगा, तो जस्ट इमेजिन, ये क्या आपका स्पीयर है, स्फेरिकल शेप ऑर्बिटल, ठीक है, स्फेरिकल शेप है ये। एवरीवन? Yes. तो भी ऑर्बिटल, लेट मी एक्सप्लेन यू ऑर्बिटल। क्लास थोड़ा डिफिकल्ट है, पर हम लोग कोशिश करेंगे समझने की। तो क्लास समझो, मेरे पास एक टेनिस बॉल है। क्लास टेनिस बॉल इज स्पीयर और सर्कल? टेनिस बॉल स्पीयर। स्पीयर, टेनिस बॉल एक स्पीयर है, बराबर है? हाँ। क्लास टेनिस बॉल का जो अंदर का पार्ट होता है, इट इज हॉलो और इट इज सॉलिड? अंदर से खाली होता है या भरा होता है? खाली। खाली होता है, खाली। टेनिस बॉल है। हाँ क्लास, ये ब्लैक कलर उसका क्या है बोलो? टेनिस बॉल का बाउंड्री है, राइट। चलो बाउंड्री थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करते हैं। क्लास ये टेनिस बॉल है, ओके, स्फेरिकल शेप, ओके, अंदर का पार्ट पूरा खाली है, बराबर है? और ये उसका बाउंड्री है ब्लैक कलर का, उसका जो सरफेस है, बराबर है? तो बस इमेजिन करो, इस टेनिस बॉल के सेंटर में हमने क्या कर दिया? न्यूक्लियस रख दिया। क्या रख दिया? न्यूक्लियस। क्लास सेम, यहाँ पे देख रहे हो न्यूक्लियस, यहाँ पे आपको ये न्यूक्लियस दिख रहा है आपको? जैसे फुटबॉल होता है, राइट। टेनिस बॉल, तो क्लास टेनिस बॉल थ्री डायमेंशनल है, राइट। तो क्लास अंदर का जो येलो पार्ट है पूरा खाली है? समझो अंदर मैंने दो हनी बीज छोड़ दिया, हनी बीज मधुमक्खिया, मतलब हनी बीज, मतलब आपको हनी बीज छोड़ दिया मैंने, टू हनी बीज, राइट। प्लस अभी हनी बीज कहाँ पे रह सकती है उस टेनिस बॉल के अंदर? उनकी मर्जी, उनको जहां पे घूमना है घूमने दो। तो
वह मैं डॉट कर रहा हूँ, क्लास की इतनी सारी हनीबीज नहीं है, कितने हनीबीज है, सिर्फ दो ही है राइट, हो सकती है जहां जहां मैं डॉट कर रहा हूँ किधर भी हो सकती है राइट, यस सर, दो चीजें अलाउड नहीं है, पहला न्यूक्लियस को टच करना, न्यूक्लियस को टच करेंगे तो मर जाएंगे, और दूसरा इस बाउंड्री से बाहर आना, बराबर है, कैनॉट गो आउटसाइड दिस बाउंड्री एंड कैनॉट टच द न्यूक्लियस, सब जगह क्लास ये कितने हनीबीज है बता मुझे अंदर, स्पेरिकली शेप रीजन राइट वेयर टू इलेक्ट्रॉन्स कैन बी प्रेजेंट एनीवेयर, तो क्लास दिस स्पेरिकली शेप रीजन इज कॉल्ड एज व्हाट, s orbital, क्या बोलते हैं उसको, s orbital, s orbital, पहला क्वेश्चन आपके लिए, what is shape of s orbital, what is shape of spherical, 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 spherical shape क्या होता है, spherical, are you clear, yes or no, yes sir, मैं से काम करता हूँ, simple just करता हूँ, I put, sorry, पहले draw करते हैं, हम कोऑर्डिनेट एक्सिस लेते हैं, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड जेड एक्सिस, ठीक है, अब बोला जेड एक्सिस कहाँ पे है तो लाता हूँ, जेड एक्सिस भी लाता हूँ, तो अभी जेड एक्सिस कहाँ पे होगा, इस प्लेन के आगे एंड पीछे राइट, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं ना दिखाना आगे पीछे, तो मैं ऐसे दिखाता हूँ, उसको अंडरस्टूड है समझा, तो बस तीन एक्सिस है, एक्स एक्सिस, जेड एक्सिस, याद रखो जेड, इसका एक आधा पार्ट आपके सामने, आधा आपके पीछे इस पेयर के, बराबर ना, एवरी वन, पेपर के ऊपर ड्रॉ करना पॉसिबल नहीं है, तो इसको हमने ऐसे दिखा दिया, बस ये समझा नहीं समझा आपको, अब जो बोल रहा हूँ मैं समझा सर, ओके, तीन एक्सिस, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड जेड एक्सिस, वो स्फीयर है, कहाँ पे क्लास, ये ओरिजिन पे कौन है बोलो, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस, प्लस थ्री डायमेंशनल एक्सिस, मैंने क्या ड्रॉ किया, एक स्फीयर ड्रॉ किया राइट, क्या ड्रॉ किया, स्फीयर, प्लस स्फेरिकल शेप रीजन में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, दो, दो, कहाँ पे, उस रीजन में किधर भी राइट, Anywhere in that region. So, plus that region का नाम क्या बोलो? S orbital. S orbital क्या नाम है इसका? S orbital. S orbital कौन से शेल का है? कौन से शेल? First shell का है. First. कह रहे बच्चे लोग हाँ या ना? First shell. हाँ sir. First shell. First shell का S orbital है. तो देखो ये पूरा region जो मैं इलाज से शेल कर रहा हूँ. Electron सिर्फ nucleus को touch नहीं कर सकते. Boundary से बाहर नहीं जा सकते right? Yes. Yes. But I call this spherical shape region where two electrons can be present anywhere in that region. I call it region as what? Spherical. Shape of s orbital is spherical. So class, इसको नाम दूंगा मैं. Which s orbital? I'll give you the name. 1s orbital. Class, 1s का मतलब बताओ. कौन सा orbital? कौन सा shell का है? First shell. First shell का s orbital. इसका नाम क्या है? 1s orbital. 1s orbital. Any doubt here? No, sir. No, sir. First shell में दो से ज़्यादा, okay, तो s orbital में कितने electrons सकते हैं maximum? Two electrons, right? कितने electrons सकते हैं? Two electrons. अगला, what is capacity of first shell? Capacity of first shell also only? Two. Two. अगला, first shell का काम खत्म, बराबर है? Yes. Now let us go in second shell. Second shell में जाते हैं. Second shell में अगला, second shell में कितने subshell होते हैं? S subshell and P subshell. S subshell and P subshell. Second shell has two subshell. S subshell and P subshell. मैं यहाँ पे लिखता हूँ. Better रहेगा. Second shell has two subshells. S subshell and P subshell. मतलब S subshell में कितना orbital होता है? एक ही orbital होता है, right? One orbital. मतलब नाम बोलो उस orbital का. S orbit. Very good. One orbital होता है, एक ही orbital होता है, इसका नाम होता है S orbital. बराबर है? बस P subshell में तीन होते हैं. कितने होते हैं? तीन. बस वो बाद में सीखेंगे हम लोग. P subshell में इसको बाद में बताऊंगा. पर आपको second shell में कितने subshell हैं? तीन. S subshell and P subshell. तो S subshell में कौन सा orbital है? S orbital, right? हाँ.
क्लास सेकंड में सब लोग कैसे ड्रा करेंगे क्लास ये इंपॉर्टेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है क्लास में होता ये आपका टेनिस बॉल था राइट यस सर ये टेनिस बॉल था अभी क्या लूंगा मैं फुटबॉल आई होप यू अंडरस्टैंड फुटबॉल यस क्लास ये फुटबॉल हमने लिया तो बस दिख रहा आपको ये फुटबॉल यस यस सर क्लास ये फुटबॉल है क्लास इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा इसको डिटेल में जाना है तो क्लास ये फुटबॉल है तो मैं एक फुटबॉल है दो फुटबॉल लूंगा और एक फुटबॉल लूंगा राइट तो व्हाट इज शेप ऑफ फुटबॉल स्फेरिकल यस और नो यस तो क्लास ये जो पहला फुटबॉल है देखो मैं आपको दिखाता हूं जो पहला फुटबॉल है ये वाला दिख रहा है आपको ये वाला फुटबॉल यस सर उसका रेडियस समझो 10 है राइट कितना रेडियस है उसका 10 दूसरा फुटबॉल इसका रेडियस 10 से ज्यादा होगा कम होगा ज्यादा होगा एग्री यस और मैं कितने फुटबॉल लिए दो एवरीवन यस फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है दो फुटबॉल के बीच में जो रीजन क्रिएट होगा दो फुटबॉल के बीच में जो रीजन क्रिएट होगा उसका शेप क्या होगा स्फेरिकल स्फेरिकल वेरी गुड स्फेरिकल ना मतलब दो स्फीयर के बीच में जो रीजन होगा उसका शेप क्या होगा सिंपल है देखो ये स्फेरिकल शेप है दूसरा स्फेरिकल शेप है क्लास दोनों के बीच में जो रीजन क्रिएट होगा उसका शेप क्या होगा स्फेरिकल होगा क्लास एग्री करते हो आप करके देखो इमेजिन करो छोटे फुटबॉल के देखो दोनों फुटबॉल का सेंटर सेम है एक छोटा फुटबॉल है उसका सेंटर और बड़ा फुटबॉल दोनों का सेंटर सेम है तो क्लास ये छोटा फुटबॉल या बड़ा फुटबॉल दोनों के बीच में जो रीजन क्रिएट हुआ व्हाट इज शेप ऑफ दैट रीजन एग्री विद दैट इमेजिन करो दो फुटबॉल एक छोटा एक बड़ा दोनों एक बड़े फुटबॉल के अंदर छोटे फुटबॉल को रख दो अंदर और दोनों के बीच में जो गैप क्रिएट हुआ उसका शेप इमेजिन करो कैसा होगा वो शेप स्फेरिकल होगा ना यस सर प्लस ये जो मैं ग्रीन कलर से शेप कर रहा हूँ उस शेप का ये शेप कौन सा है स्फेरिकल स्फेरिकल शेप एवरीवन यस ओके तो बस इस रीजन में स्फेरिकल शेप जो रीजन में ड्रॉ किया है उस रीजन में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं मैक्सिमम दो मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं दो प्लस कहाँ पे किधर भी हो सकते हैं उनकी मर्जी एनीवेयर इट इज द टू इलेक्ट्रॉन्स कैन बी प्रेजेंट एनीवेयर इन दैट रीजन उस रीजन में इलेक्ट्रॉन किधर भी हो सकते हैं दो इलेक्ट्रॉन तो क्लास इलेक्ट्रॉन कहाँ पे हो सकते हैं तो क्लास उसका कोई ये नहीं है इलेक्ट्रॉन किधर भी हो सकते हैं राइट तो क्लास ये कौन सा ऑर्बिटल हो गया बताओ बच्चे लोग इसका शेप स्फेरिकल है ये कौन सा ऑर्बिटल हो गया एस ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल पर क्लास कौन सा शेल का एस ऑर्बिटल है सेकंड शेल सेकंड शेल इसका नाम क्या होना चाहिए बच्चे लोग इसका नाम होना चाहिए टू एस ऑर्बिटल क्या होना चाहिए टू एस व्हाट टू एस स्टैंड फॉर एस ऑर्बिटल ऑफ सेकंड शेल सेकंड शेल क्लास में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन दो तो एस ऑर्बिटल वन ऑर्बिटल व्हाट इज नेम ऑफ दैट ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल राइट which can have maximum how many electrons 2 electrons but class second shell mein total electron kitne hote bachcho log second shell mein total electron hote 8 hote right to 8 mein se 2 kis mein s orbital mein class bachcho mein chahiye p orbital to class p orbital has how many orbitals 3 orbital p orbital matlab wo hote kaise तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे ठीक है क्योंकि आज वो बहुत डिटेल में बहुत टाइम हो जाएगा उसके लिए करने दे तो क्लास मैं आपको ये सब चीजें वापस सिखाऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में शेप ऑफ ऑर्बिटल ठीक है तो क्लास फिलहाल बता मुझे फर्स्ट शेल हैज ओनली वन सबशेल व्हिच सबशेल एस एस सबशेल ओनली वन ऑर्बिटल व्हिच ऑर्बिटल फर्स्ट ऑर्बिटल नाम बोलो एस सबशेल ओनली वन ऑर्बिटल व्हिच ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल एस सबशेल ओनली वन ऑर्बिटल व्हाट इज नेम ऑफ दैट ऑर्बिटल s orbital how many electron you can put maximum in s orbital electron 2 electron you can put maximum 2 electron now what electron kaha pe honge anywhere us spherical ki shape s orbital mein kidhar bhi se kaha pe nahi touch karenge nucleus mein jayenge us boundary pe boundary plus main jata hai ek question puchta hu anybody can define orbital orbital ka definition kya hoga orbital ऑर्बिटल का डिफरेंस क्या होगा? ऑर्बिटल होता है थ्री डायमेंशनल रीजन राइट अराउंड न्यूक्लियस बराबर है वेयर देयर इज
ना इलेक्ट्रॉन आप बता सकते एग्जैक्टली इधर है उधर है, बता सकते इलेक्ट्रॉन यहाँ पे ही है यहाँ पे किधर भी हो सकता है इलेक्ट्रॉन, क्या यूज करेंगे बड़े बच्चे लोग तो आप कौन सा वर्ड यूज करेंगे वेयर देयर इज मैक्सिमम क्या प्रोबेबिलिटी, क्लास नाम सुना है कोई भी प्रोबेबिलिटी? यस प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या था बच्चों लोग इंग्लिश में चांस, चांस फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन। तो ऑर्बिटल ऐसा थ्री डायमेंशनल रीजन है जहां पे आपको मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होता है। तो क्लास मैं बोलूंगा मेरे इलेक्ट्रॉन ऐसा ऑर्बिटल में, आप क्या बोलोगे? आप जिन इलेक्ट्रॉन का बात कर रहे हो स्फेरिकल शेप रीजन में अंदर किधर भी है राइट, यस उस रीजन में प्रोबेबिलिटी किधर भी है क्लास, दैट इज shape of s orbital, I hope you understand. Yes sir. बस सिर्फ s orbital का shape spherical होता है, बाकी का shape spherical नहीं होता। तो क्या होता है, मैं वापस यहाँ से जो मैंने आप जहाँ से खत्म यहाँ शुरू किया concept of shell subshell orbital, ये वापस यहाँ से शुरू करूँगा next lecture to make it more clear, okay? So we stop now. Thank you so much. कुछ पूछना है आपको before I leave?